आइए व्यूअर्स, हम आपको अब सीख कबाब घर में बनाने का तरीका बता रहे हैं। मैंने 1 किलो चिकन का कीमा लिया है। आप अगर चाहें तो आप बीफ या मटन का कीमा भी ले सकते हैं। और मैंने इसमें 10 से 12 अदद मिर्चों को ग्राइंड कर लिया है कीमे के साथ ही। चले आए व्यूअर्स, हम देखते हैं कि हमें 1 किलो चिकन के कीमे के लिए कितनी अज्जा की ज़रूरत है। हम जो भी मसाला यूज़ करेंगे वो घर में हमारे किचन में आमतौर पर मौजूद होता है। हम बाज़ार से मिक्स मसाला यूज़ नहीं करेंगे। हमें 1 किलो चिकन के कीमे के लिए चाहिए 1 खाने का चम्मच नमक। हो सकता है कि कुछ लोग कम खाते हैं या कुछ लोग ज़्यादा खाते हैं, वो आप हस्बे जायका भी ले सकते हैं। 1 खाने का चम्मच सुरख मिर्च, 1 खाने का चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च, 1 से 1.5 चाय का चम्मच काली मिर्च, 1 से 1.5 खाने का चम्मच सूखा धनिया कुटा हुआ भुना हुआ, 1 खाने का चम्मच सफ़ेद ज़ीरा भुना और कुटा हुआ, थोड़ा सा दूध, 3 से 4 अदद प्याज जिन्हें हमने चॉपर में ग्राइंड करके उसका पानी निकाल लिया है, 10 से 12 मिर्च जो हम पहले ही अपने कीमे में उसके साथ ही पीस चुके हैं, थोड़ा सा ठंडा पानी और 4 से 5 अदद छोटे साइज़ के स्लाइसेस हैं ये। अगर आपके पास बड़े स्लाइसेस हैं तो आप 3 अदद भी ले सकते हैं। व्यूअर्स, हम अब इसकी तैयारी की तरफ आते हैं। सबसे पहले हम इसमें शामिल करेंगे नमक, सुरख मिर्च। सुरख मिर्च भी आप अपने जायके के हिसाब से ले सकते हैं। मैं थोड़े से स्पाइसी बना रही हूँ। कुटी हुई लाल मिर्च, कुटा हुआ भुना हुआ सूखा धनिया, पिसा हुआ और कुटा हुआ भुना हुआ सफ़ेद ज़ीरा। इसमें मैं कुटा हुआ सफ़ेद ज़ीरा और कुटा हुआ धनिया इसलिए यूज़ कर रही हूँ कि अगर ये छोटे छोटे जब ये खाने के दरमियान आते हैं तो इसका जायका बहुत अच्छा लगता है। अब इसमें शामिल करेंगे ब्लैक काली मिर्च, प्याज, चले जी, अब हम इसे मिक्स करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये हाथ से बहुत अच्छे तरीके से मैश होता है। अगर हम लोग ग्लव्स या कोई चीज़ पहन के करें तो उस पर चिपकता रहता है, तो हाथ से बहुत अच्छे तरीके से मैश करते हैं। जितने अच्छे तरीके से आप अपने मसाले को मिक्स करेंगे उतना ही इसका इसको जो इसके पकड़ होती बहुत अच्छी होगी। अब ये हमारा कीमा अच्छी तरह मिक्स हो चुका है। अब इसमें हम डबल रोटी शामिल करेंगे। डबल रोटी के हर पीस को हम थोड़े से दूध में भिगो के उसको मैश करके इसमें शामिल करेंगे। चलिए व्यूअर्स, हम अब इससे डबल रोटी को मैश कर लेते हैं। हर 1/1 हर पीस को आप इसी तरह उसके किनारे उतार दें और इसको अच्छी तरह मैश कर लें। इसी तरह तमाम पीसेस को शामिल कर लें। सबको अच्छी तरह आप मिक्स करते जाएं। आप चाहें तो इसके किनारे ना भी उतारें, ज़ाया नहीं होंगे। अब ब्रेड क्रम्ब बना लें इसके। ये देखिए व्यूअर्स, ये इस तरह कितना मुलायम बन गया। अब इसे हम अपने कीमे में शामिल करेंगे। अब फिर इसे अच्छी तरह हम मिक्स करेंगे। जैसे मैंने आगे भी बताया कि जितना अच्छा हमारे इसकी पकड़ होगी उतना अच्छा ही कबाब बनेगा। व्यूअर्स, अगर अब आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे, हमारी ये रेसिपी अच्छी लगे आपको, तो हमें लाइक कीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ हमारी वीडियो को शेयर करें और हमें कमेंट्स भेजें कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। और अगर आप कोई और चीज़ की भी फरमाइश करना चाहते हो तो इंशाल्लाह उससे भी पूरा करेंगे। हमारी हौसला अफजाई करें और हमारी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलिए व्यूअर्स, हमने कीमा अच्छी तरह मिक्स कर लिया अपना। अब जो हमने ठंडा पानी लिया है वो हमारे पास है। एक ट्रे लिया हमने, इसे ऑयल से हमने ग्रीस कर लिया हल्का सा। और ये सलाख है, इसके ऊपर हम कबाब बनाएंगे।
आप चाहें तो तमाम सीखों पे कबाब बना के उन्हें अंगीठी पे भी बना सकती हैं, नहीं तो अगर चाहें तो इसे हम फ्राई पैन में भी हल्के ऑयल के साथ फ्राई कर सकते हैं, क्योंकि आमतौर पे बारबेक्यू का ना भी टाइम हो, अचानक मेहमान आ जाए तो इसे हाफ डन करके आप रख सकती हैं, ताकि जब आपके मेहमान आएँ तो आप फौरी तौर पे निकाल लें और इन्हें हल्का सा फ्राई करें हल्के से ऑयल के साथ और अपने मेहमानों के सामने सर्व करें। ये देखें व्यूअर्स, इसकी पकड़ देखें कितनी अच्छी है। ठंडा पानी बहुत ज़रूरी है, सादे पानी के साथ ये चिपकेगा नहीं सही अच्छे तरीके से, हमारे हाथों के साथ चिपकेगा। आप जिस साइज़ के भी चाहें, अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो दरमियाने साइज़ के बनाएं, अगर आप किसी पार्टी के लिए या फ्रेंड्स के लिए या दोस्तों के लिए बना रहे किसी फंक्शन के लिए तो आप उसे बड़े साइज़ के भी बना सकते हैं। आपको बना के आप डिश में रखते हैं। चलिए व्यूअर्स, ये देखें अब हमारे कबाब तैयार होंगे। इसी तरह हम सारे कबाब तैयार कर लेंगे। ये हमने आपको दिखाने के लिए जो फ्राई करेंगे ये वो कबाब है। अगर आप चाहें तो आप ज़्यादा सारी सीखों पे लगा के रख लें और वो अंगीठे पे आप कर लें उन्हें, लेकिन मैं इसे हल्के आंच पे इसे नॉन स्टिक के हल्के ऑयल के साथ फ्राई करूँगी। चलिए देखते हैं व्यूअर्स, अब हम अपने कबाब फ्राई करेंगे। ये थोड़ा सा ऑयल लेंगे हम, चले वन बाय वन हम अपने कबाब इस पे रखेंगे। आँच हम अपनी धीमी रखेंगे। चलिए व्यूअर्स देखें हमारे कबाब वन साइड, अब उसकी साइड चेंज कर देंगे हम। इसमें बहुत ही कम घी इस्तेमाल करेंगे। अगर आप चाहें तो इसी तरह इन्हें हल्का सा करने के बाद इन्हें आप हाफ डन करने के बाद आप इन्हें निकाल कर फ्रिज में रख के इन्हें फ्रीज कर सकते हैं। जब आपके मेहमान आए तो आप इन्हें सर्व कर सकते हैं। हमारी कबाबों का कितना खूबसूरत कलर आ रहा है। इन्हें बनने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, क्योंकि चिकन का कीमा है ये बहुत जल्दी हो जाता है। तो कम से कम 6 से 7 मिनट या 10 मिनट से ज़्यादा कुछ ना करें, हल्की आंच पे बनाएं इन्हें। ऑलमोस्ट व्यूअर्स आपके कबाब तैयार हो चुके हैं। अब हमें इसे डिश आउट कर लेंगे। इसको डिश आउट करने से पहले इसे हम स्मोकी फ्लेवर देने के लिए एक प्याज का छिलका लेंगे या एल्युमिनियम फॉइल का कोई पीस हो तो वो लें। अगर आपके पास वो मौजूद नहीं तो एक प्याज का छिलका लें, उसमें एक कोयला लें, उसे चूल्हे पे गरम कर लें और उसे इस तरह रख के चंद कतरे कुकिंग ऑयल के डाल के इसको थोड़ी देर के लिए ढक दें। देखते हैं बहुत प्यारी खुशबू आ रही है और बहुत ही खूबसूरत कबाब लग रहे हैं और इनका कलर देख सकते हैं। अब आप इसे डिश आउट कर लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखिए व्यूअर्स, आपके सीख कबाब तैयार है। चाहे आप इसे अंगीठी पे फ्राई बना लें सीख पे, या आप इसे फ्राई पैन पे बना लें, तवे पे बना लें। बहुत ही मज़े के कबाब बने। इस कचूमर सलाद और रायते के साथ पेश करेंगे। हमारी डिश रेडी हो चुकी है। हमारी